अटेंशन प्लीज। लेडीज एंड जेंटलमैन, मैं जानू डीजे मानिकपुर ऑपरेटर रेहान यहाँ पर आए हुए सभी अतिथियों का हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। इसी के साथ मैं आप सभी से गुजारिश करना चाहता हूँ कि इस प्रस्तुति में भयानक बेस के साथ वाइब्रेशन भी शामिल है। मैं अपने सभी भाइयों से अनुरोध करना चाहता हूँ, थोड़ी उचित दूरी बनाए रखें। हार्ट से संबंधित मेरे भाई कृपया सावधान रहें। आप चेतावनी को नजरअंदाज कर सकते हैं, लेकिन इसका परिणाम भयानक हो सकता है। मैं जानू डीजे मानिकपुर ऑपरेटर रेहान, किंग ऑफ मानिकपुर, आप लोगों को एक संगीत से एक अनोखी दुनिया में लेकर चलता हूं। फ्रीक्वेंसी चेक वार्निंग, हाई फ्रीक्वेंसी। RJM. Sound check complete. Now close your eyes and feel the vocal. सभी डीजे के दीवाने थोड़ा पीछे हो जाएं, क्योंकि मेरा प्रेशर झेलने के किसी में क्षमता नहीं है। हम हैं मानिकपुर की आन बान शान, जानू डीजे ऑपरेटर रेहान मानिकपुर वाले। हम संतोष पागल नहीं। ये जो दिल को छू जाने वाली मधुर आवाज आप सुन रहे हैं, ये कोई मामूली आवाज नहीं, बल्कि ये आवाज है जानू डीजे मानिकपुर वाले की। तो हमारे ऑपरेटर रेहान भाई एक बेहतरीन प्रस्तुति बजाएं। जी हाँ मेरे प्यारे साथियों, किसी भी शुभ अवसर पर जैसे शादी, विवाह, बर्थडे या किसी अन्य विशेष प्रोग्राम पर हमसे संपर्क करें। जानू डीजे ऑपरेटर रेहान भाई, हमारा पता है मानिकपुर, अलीनगर। RJM.